एक पुरसुकून गांव में दो बिल्लियां नू और मेरा एक दूसरे से बेहद मोहब्बत करती थी। वो दिन भर खेतों में खेलती, तितलियों का पीछा करती और रात को सितारों के नीचे एक साथ सोती। लेकिन उनकी खुशियों का दुश्मन अलीफाजिल था, जो गांव के कुत्तों का सरदार था। इसका मानना था कि बिल्लियों और कुत्तों की दोस्ती मुमकिन नहीं। वो और उसके साथी हमेशा नू और मेरा को एक दूसरे से अलग करने की कोशिश करते, कभी नू को डरा कर भगाते तो कभी मेरा के रास्ते को रोक देते। मगर दोनों बिल्लियां अपनी मोहब्बत पर यकीन रखती थीं और हार मानने को तैयार न थीं। एक रात शदीद तूफान आया, तेज हुआ बारिश और बिजली की गरज ने गांव को अपनी लपेट में ले लिया। मेरा एक पुरानी लकड़ी की झोंपड़ी में पनाह लेने गई, मगर अचानक छत गिर गई और